बारिश में भीगते ही दादी कहती हैं सर्दी लग जाएगी। लेकिन क्या सच में पानी से वायरल इन्फेक्शन होता है? सर्दी लगने की वजह सिर्फ भीगना नहीं, बल्कि वायरस और आपकी इम्यूनिटी के बीच की लड़ाई है। मतलब अगर आप वायरस के संपर्क में नहीं आए तो चाहे कितनी भी बारिश में नाच लो, सर्दी नहीं होगी। लेकिन भीगकर ठंड में रहोगे तो इम्यूनिटी कमजोर हो सकती है और तब वायरस अटैक कर सकता है। तो बारिश से नहीं, वायरस से डरिए और भीगने के बाद कपड़े जरूर बदलिए। ऐसे ही मिथ बस्टिंग मेडिकल शॉर्ट्स के लिए MEDIQ AP को सब्सक्राइब करो।